दोस्तों, जैसे ही चेंज ऑफ सीजन आता है, गर्मियों से सर्दी की तरफ मौसम बदलता है, तो लोगों को खांसी, जुकाम, वायरल इन्फेक्शन, हाई फीवर की वजह से प्लेटलेट काउंट कम होना, इस तरह की समस्याएं आ जाती हैं। एक्यूप्रेशर एक ऐसी पद्धति है जो आपको इन सभी प्रॉब्लम से बचा सकती है, आपकी इम्यूनिटी बढ़ाकर। साथ ही साथ में अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम आपको हो गई है, तो एक्यूप्रेशर के माध्यम से आप ठीक भी हो सकते हैं। दोस्तों, मैं जगमोहन सचदेवा आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। ऐसे एक्यूप्रेशर के पॉइंट आप आज सीखने वाले हैं जो आपको कफ, कोल्ड, सोर थ्रोट, फीवर, प्लेटलेट काउंट की कमी, इन सभी प्रॉब्लम से बचा सकते हैं और आपकी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं। और ये सब होगा सिंगल पॉइंट से। सबसे पहले मैं बात करूंगा, जैसे ही सर्दी के मौसम की शुरुआत होती है तो अभी समझ में नहीं आता कि अपने आप को ओवर कवर्ड रखें कि ना रखें, क्योंकि ओवर कवर्ड करते ही आपको गर्मी लगनी शुरू हो जाती है, पसीने आते हैं, और जरा सा कवरिंग हटाते ही, जरा सा पंखा एसी ऑन करते ही ठंड की फीलिंग शुरू हो जाती है। तो ऐसे में रनिंग नोज, छींकों की प्रॉब्लम, स्नीजिंग प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, हल्की खांसी शुरू हो जाती है। ऐसे में कौन से एक्यूप्रेशर पर इलाज देंगे, बहुत ध्यान से उस बिंदु को नोट करिए। कौन सा मैग्नेट लगाएंगे, उसे बहुत ध्यान से नोट करिए। देखें, सबसे पहले उसके लिए इंडेक्स फिंगर पर आपके दोनों हाथों पर जो बिंदु आएगा, मैं पहले मार्क करके दिखा रहा हूं, फिर कैसे उस पर मैग्नेट लगाएंगे हम उसको सीखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले ये बिंदु आपको दोनों हाथों की इंडेक्स फिंगर में दिख रहा होगा। यह बिंदु है LU7। ठंड लगने की शुरुआत हो तो यह बिंदु रामबाण काम करता है। करना क्या है, इस पर येलो मैग्नेट विजिबल लगाना है। ये छोटे ब्योल मैग्नेट होते हैं। इनमें दोस्तों व्हाइट साइड जो मैग्नेट की है वो स्किन को टच कराई जाती है, और जो येलो मैग्नेट है वो लगने के बाद ऊपर से विजिबल होना चाहिए। अब देखें, ये दोनों पे येलो मैग्नेट विजिबल दिख रहा है। जिनको ठंड लग गई, ठंड लगने के बाद रनिंग नोज हो गया, छींकें आनी शुरू हो गई, उनके लिए यह बिंदु बहुत ही कारगर है। अब नेक्स्ट बिंदु है कि जब ऐसे मौसम में ज्यादा गर्म चीज खा ली जाए, ज्यादा ड्राई फ्रूट खा लिए जाए, या इवन आइसक्रीम या ठंडे ड्रिंक पी लिए जाए, तो गला पकड़ा जाता है, सोर थ्रोट हो जाता है, गले में दर्द होनी शुरू हो जाती है। ऐसे में क्या करें? ऐसे में भी इन सभी सिम्टम से निजात पाने के लिए एक बिंदु आप यूज कर सकते हैं जो बहुत कारगर होता है। अब वो बिंदु की लोकेशन को समझिएगा। यह बिंदु आपके अंगूठे के पास आता है, बैक साइड में। पहले मैं ये पॉइंट मार्क करता हूं और फिर इस बिंदु की लोकेशन आपको अच्छे से दिखाता हूं, और कैसे लगेंगे मैग्नेट इस पे उसको हम सीखते हैं। तो देखिए, ये अंगूठे के पास बैक साइड में, ये एक देखिए नाखून के एकदम पास ये रहा बिंदु, यहां से आप देख सकते हैं। इसी तरह इस हाथ में भी देखें, ये बिंदु है नाखून के एकदम पास। ये बिंदु को आप अच्छे से नोट कर लीजिए। अब इस पर करना क्या है, येलो मैग्नेट विजिबल लगाना है, जैसे मैंने पहले बताया। तो येलो मैग्नेट विजिबल लगाएंगे, यानी वाइट साइड ऑफ द मैग्नेट विल टच टू द स्किन एंड येलो साइड ऑफ द मैग्नेट विल बी विजिबल। देखिए, ये रहा, ये येलो मैग्नेट विजिबल लग गया। ये देखें एकदम। इसी तरह से यहां पे भी देखें आप कि येलो मैग्नेट विजिबल है एकदम नाखून के बगल में। तो ये येलो मैग्नेट विजिबल आपको दोनों हाथों पे लगाने हैं। इसके बाद क्या करना है, ये हो गया आपका सोर थ्रोट का इलाज। जिन लोगों को भी गला पक जाता है, जिन लोगों को भी खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है, सोर थ्रोट हो जाता है, उन सबको आप ये मैग्नेट लगाएंगे। तीसरी कंडीशन आती है जब बुखार चढ़ जाता है, फीवर हो जाता है, और फीवर 100 से ऊपर की तरफ जाना शुरू हो जाता है।
ऐसे केस में कौन सा बिंदु लगाएं। अब दोस्तों उसकी लोकेशन को भी देखिएगा और कैसे ट्रीटमेंट करना है उसे भी जानिएगा। तो सबसे पहले मैं वो पॉइंट मार्क कर देता हूँ जिसे आप हाई फीवर के टाइम पे लगाते हैं। तो देखिए ये बिंदु जो है आपके अंगूठे के नीचे वाले जोड़ पर आता है, ये देखें। इसी तरह से दूसरे हाथ में भी अंगूठे में ये नीचे वाले जोड़ पर आता है, ये। अब आपने करना क्या है, यहां पे भी येलो मैग्नेट विजिबल लगाना है। व्हाइट मैग्नेट स्किन को टच करेगा और येलो मैग्नेट ऊपर से विजिबल रहेगा। तो देखिए ये वाइट मैग्नेट जो है ये मैं स्किन पे लगा दूंगा और येलो मैग्नेट विजिबल रहेगा। ये उनके लिए जिनको बुखार चढ़ जाए, फीवर हो जाए 100 या 100 से ऊपर, ये येलो मैग्नेट विजिबल। इसी तरह दूसरे हाथ में भी देखें ये येलो मैग्नेट विजिबल। अब मैं बात करूंगा इम्यूनिटी को कैसे बढ़ाना है, आप अपनी ओवरऑल इम्यूनिटी को कैसे बढ़ाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको समझना पड़ेगा जो सबसे पहला बिंदु हमने सीखा था ये। अगर आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि चेंज ऑफ सीजन में खांसी जुकाम बुखार हो ना, प्रिवेंटिव ही आपका काम चल जाए, तो ये जो सबसे पहले बिंदु सीखा था उस बिंदु पर हम लगाते हैं स्टार मैग्नेट। अब स्टार मैग्नेट क्या होते हैं, ब्लैक कलर के मैग्नेट होते हैं जिसमें सिल्वर साइड जो है ये स्किन को टच होगी। ये जो पहला बिंदु हमने सीखा था इंडेक्स फिंगर पे, सिल्वर साइड टच होगी इस पे और ब्लैक साइड विजिबल रहेगी। देखिए सिल्वर साइड स्किन को टच होगी और ब्लैक साइड विजिबल रहेगी। इस तरह लगाएंगे। तो रोज 4 घंटे ये मैग्नेट लगाते रहिए और अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा लीजिए और ये चेंज ऑफ सीजन पर बीमार होने से बच जाइए। दोस्तों ये वीडियो आपको ओवरऑल कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी और आपने इससे लाभ पाया तो जितने भी आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स हैं उनको जरूर शेयर करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन को दबाना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं वो साथ में नीचे जरूर बताइएगा। और बेसिक एक्यूप्रेशर की ट्रेनिंग जिसमें 30 वीडियोस मिलती हैं, अगर आप 99 रुपीज में उन्हें सीखना चाहते हैं, उसकी ई मैनुअल प्राप्त करना चाहते हैं, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ऑल्टरनेट साइंस का सर्टिफिकेशन चाहते हैं सिर्फ 99 रुपीज में, तो नीचे दिए गए नंबर्स पर संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों इतनी जानकारी के साथ मैं जगमोहन सचदेवा आज आप सबसे विदा लेता हूं। नमस्कार।